हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे हो गए। यहाँ बना रही हूँ मैं सूजी का हलवा एंड केक टू मेरे बच्चों की डिमांड पे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। जो न्यू हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और अपना साथ सपोर्ट बनाए रखिएगा गाइस। कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। तो यहाँ मैंने घी डाल लिया था कढ़ाई में, घी गर्म हो गया था। उसके बाद मैंने डाल दी थी 1 कटोरी चीनी, वो सॉरी सूजी, जैसा कि मैंने आपको दिखाया। थोड़ा सा डिफरेंट बनाऊंगी मैं। वैसे तो सूजी का हलवा सभी बनाना जानते ही हैं। तो यहाँ मैं भून रही थी सूजी को। ऐसे मैं सूजी भून के ही रखती हूँ, भुनी हुई थी, बट थोड़ा सा हल्का सा मैं और भून रही थी उसको। मैंने कहा जो भी कच्चापन होगा वो निकल जाएगा उसका सूजी का। तो थोड़ा सा मैंने सूजी यहाँ और डाल दी थी, मेरे को थोड़ी सी कम लग रही थी। तो मैंने सोचा चलो आप लोग के साथ भी मैं शेयर कर देती हूँ। पहले से मेरा कोई इरादा नहीं था वीडियो बनाने का, फिर मैंने अचानक ही सोचा, मैंने कहा चलो वीडियो में शेयर कर देती हूँ आप लोगों के साथ में, जो भी होगा जैसा भी होगा। तो बस यहाँ पे मैंने सूजी डाल के भून के इसमें डाल दिया था मैंने पानी। ऐसे मैं दूध में भी बनाती हूँ ज़्यादातर। मैंने दूध आज मेरे पास था नहीं अभी, तो मैंने फिर पानी में ही बनाया। बच्चे अचानक से बोलने लगे मम्मी खाना है, तो मैंने कहा चलो ठीक है बना देती हूँ मैं आप लोगों के लिए। तो यहाँ डाल दिया मैंने पानी सूजी में, और ये खौल ले रहा है जब तक। फिर मैं ये हो जाएगा, फिर मैं इसमें डालूंगी चीनी। थोड़ा सा मतलब ये उबाल लेने लगेगा पानी, थोड़ा सा पक जाएगी सूजी उसमें। तो यहाँ पे हो चुका था। फिर मैंने इसमें डाल दी चीनी डाल दी अपने स्वाद अनुसार। जैसा आप लोगों को मीठा पसंद हो उसके अनुसार आप डालते हैं इसमें चीनी। तो मैंने यहाँ चीनी डाल दी। और ऐसा कुछ मैंने ख़ास तरीके से उससे नहीं बनाया था, बट फिर भी बच्चों को मेरे को बहुत पसंद आया। और देखिएगा आगे आगे आप, आई होप आपको भी अच्छा लगेगा। तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोग का दीपावली की तैयारियाँ कैसी चल रही हैं? मेरी तो चली रही हैं, पर ठीक है थोड़ी बहुत, ऐसी कुछ खास नहीं। और ये था विनेगर, सॉरी विनेगर नहीं था, इसको केक में जो डालते हैं वनीला एसेंस, हाँ वो था। तो मैंने इसमें कुछ बूंदें वनीला एसेंस की डाल दी थी। मैंने कहा थोड़ा सा मतलब केक वाला लुक टेस्ट आ जाए इसमें थोड़ा सा टेस्ट मैंने चेंज हो जाए, तो 2-3 बूंदें मैंने इसमें डाल दी थी वनीला एसेंस की। तो यहाँ पे देखो ये अच्छे से चीनी के साथ भी मतलब मिक्स हो रहा है। चीनी भी पक चुकी है, यहाँ पे पानी के साथ पक गई है। सूजी भी मेरी अच्छे से पक गई है। फिर मैंने यहाँ डाल दिया था ग्रीन फूड कलर थोड़ा सा, ताकि इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो बच्चे क्या है ना, बच्चों को थोड़ा डिफरेंट जैसे कलर लुक अच्छा हो ये हो तो खाने में अच्छा लगता है। तो बस मैं यहाँ डाल दूँगी थोड़ा सा फूड कलर डालूँगी। मैंने आपको दिखाया ही कि ये फूड कलर है। और अभी थोड़ा सा बस ये चीनी के साथ में मिक्स हो जाए तो मैं इसमें फूड कलर डाल के फिर आपको बताती हूँ कि कैसा लगता है। थोड़ा सा ये पक जाए, तो ये पक रहा था। मैंने कहा चलो ये वीडियो बना ही लिया है तो मैं डाल ही देती हूँ कल डालने का टाइम नहीं मिला, और दीपावली के कामों की वजह से इतने बिजी हो रहे हैं कि किसी मतलब कुछ समझ में नहीं आया। तो यहाँ मेरा मतलब मैंने फूड कलर डाल दिया था। और देखिए यहाँ पे अब ये थोड़ा सा लुक चेंज हो जाएगा इसका, ग्रीन हो जाएगा थोड़ा सा, मतलब इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो बच्चे इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद करते हैं खाना, थोड़ा सा कुछ डिफरेंट हो जाए। तो मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और डाल दिया, उसमें कलर आ नहीं रहा था ठीक से, तो मैंने थोड़ा सा और डाल दिया था। और मेरा बेटा बहुत बदमाशी कर रहा है, तब से खाली पटाखे फोड़े जा रहा है बंदूक से, जो करते हैं टाइम मचाया जा रहा है घर में। बच्चों का क्या यार, बच्चों की तो ही खुशी है, बच्चों का ही त्यौहार है। आई होप आप सबकी भी दिवाली बहुत अच्छे से बनेगी। और मैं आज ये वॉइस रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। आज धनतेरस है, तो आप सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सभी के जीवन में खुशियाँ लेकर आए इस बार ये दिवाली और धनतेरस। तो आप सभी खुशी खुशी मनाइएगा अपनी फैमिली और परिवार बच्चों के साथ में। तो आई होप आप सबका भी बहुत अच्छे से तैयारियाँ आई थिंक हो ही गई होंगी, और आज का दिन भी धनतेरस का आप बहुत अच्छे से मनाइएगा। सभी के साथ मेरी शुभकामना। तो यहाँ देखिए कलर एकदम चेंज हो गया है लुक का, बस थोड़ा सा और ये मतलब चलाते जा रही हूँ मैं, बस थोड़ा सा और ये कढ़ाई एकदम छोड़ने लगे, उसके बाद फिर मैं इसको निकाल लूँगी और केक की तरह जैसे बोलते हैं ना जमा दूँगी, इस तरह से मैं कर लूँगी। तो यहाँ मैंने टिफ़िन बॉक्स में डाल के देखो केक की तरह थोड़ा सा जमा दिया था, उसके ऊपर काजू से ये कर दिया था और बस फिर निकाल लिया था प्लेट में। तो कैसा लग रहा है फाइनली टच इसका, देख के मुझे बताइएगा। आई होप आपको अच्छा लगेगा। तो प्लीज़ लाइक कमेंट करके मुझे बताइएगा, शेयर करिएगा मेरे वीडियो। जो न्यू है सब्सक्राइब करिएगा। एकदम स्पॉन्ची सा बना था, बच्चों को बहुत अच्छा लगा, टेस्ट भी लगा था खाने में, खाया उन्होंने। तो चलिए हैप्पी धनतेरस, शुभकामनाएं धनतेरस की आप सभी को, एंड हैप्पी दिवाली एडवांस में आप सभी को। दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो एंजॉय करिए, बाय बाय, टेक केयर, टाटा।